हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम मोहन है। आशा करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे से होंगे। तो आज मैं एक बहुत यूज़फुल इक्विपमेंट का अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, जिसको हम नेबुलाइज़र बोलते हैं। तो जिनको नहीं पता मैं बता दूँ नेबुलाइज़र होता क्या है और इसका काम क्या है। नेबुलाइज़र एक्चुअली जब हमें किसी को भी सीरियसली कोल्ड कफ या फिर थ्रोट इन्फेक्शन या फिर अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन या फिर लंग्स इन्फेक्शन हो जाता है, तो ये उस काम में आता है। ये आपको उसको क्योर करने में काम आता है। तो मेरे ख्याल से आज के टाइम पे जहाँ सर्दी जुकाम खांसी आए दिन होता रहता है, और स्पेसिफ़िकली जब आपके घर में छोटे बच्चे हों, स्पेसिफ़िकली ये जो नेबुलाइज़र है, ये आप 6 महीने के ऊपर के बेबीज़ से लेके 60-70 साल के बुज़ुर्ग लोगों के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। तो ये किसी के भी काम में आ जाता है जब आपको बहुत ज़्यादा सीवियर कोल्ड कफ या थ्रोट इन्फेक्शन या लंग्स इन्फेक्शन हो जाता है, तो इसमें ये बहुत काम आता है। तो मेरे ख्याल से ये आज के टाइम पे हर किसी के घर पे होना चाहिए। तो वैसे देखा जाए, अगर आप एक बार डॉक्टर विज़िट करते हैं, जैसे मैं बेंगलोर में रहता हूँ, तो बेंगलोर में एक बार डॉक्टर विज़िटिंग आपको 500 से 1000 के बीच में पड़ जाता है। फिर अगर वो एक दो सेशन नेबुलाइजेशन के सजेस्ट करते हैं, तो उसमें आपका 1-1.5 हज़ार तक खर्चा हो जाता है। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि हमें डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहिए, हमें डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए। बट नेबुलाइजेशन एक ऐसा चीज़ है, तो ये कफ़ कोल्ड, सीवियर कफ़ कोल्ड, थ्रोट इन्फेक्शन, लंग्स इन्फेक्शन के टाइम में आप घर बैठे बैठे दे सकते हैं। तो ये जो इक्विपमेंट है, ये बहुत यूज़फुल होने वाला है और ये हर घर में होना चाहिए। मेरे घर में भी छोटे बच्चे हैं, तो मैंने इसे ऑनलाइन से मंगाया है। तो मैं इसे आज आपके सामने अनबॉक्स करने वाला हूँ और बताने वाला हूँ कि ये कैसा दिखता है और इसमें क्या क्या हमें मिलता है और ये काम कैसे करता है। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो पहले मैं इसे अनबॉक्स करता हूँ। मैंने इसे कल ही मंगाया था, तो इसे पहले अनबॉक्स कर लेते हैं। ये मैंने अमेज़ोन से मंगाया था और ये मुझे एक ही दिन में मिल गया था। तो ये बॉक्स कुछ ऐसे दिखता है, इसका बिल्स वगैरह हैं। इसको मैं साइड में रख देता हूँ। तो ये मैंने ओमरॉन का मंगाया है। ओमरॉन का इसलिए मंगाया है मैंने, क्योंकि मैंने मेरे मॉम के लिए एमरॉन का बीपी मशीन मंगाया था। एमरॉन जापानीज़ कंपनी है, बहुत ट्रस्टेड ब्रांड है। तो आपको आपको अगर पसंद है तो आप किसी और ब्रांड का भी ले सकते हैं। ऑनलाइन या ऑफलाइन आपको बहुत सारे ब्रांड्स मिल जाएंगे। बट क्योंकि मैं ओमरॉन का प्रोडक्ट पहले यूज़ कर चुका हूँ, तो मुझे पता है इसके बारे में। और ये बहुत जापानीज़ ब्रांड है और बहुत ट्रस्टेड ब्रांड है वर्ल्ड वाइड। तो पहले मैं आपको बॉक्स का एक व्यू दे देता हूँ। तो ये हमारा ऐसे दिखता है जो नेबुलाइज़र मशीन है। इसका वज़न कम से कम 2-2.5 किलो का है और मैंने इसे 2399 ऑलमोस्ट 2400 दे के ख़रीदा है। और इसका मॉडल नंबर है आपका ओमरॉन NEC28। सो इसके और भी वैरायटी आते हैं। ये 2400 का मेरे को पड़ा है। आपको एक छोटा वाला कॉम्पैक्ट वाला भी चाहिए तो आपको 1200-1300 में मिल जाएगा। और एक मैं देख रहा था, वो 1900 का भी, 1900 का या 2000 के आसपास पड़ता है। और एक ये है, और इससे भी हाई रेंज का भी एक है जो कि आपको 5000 अराउंड पड़ सकता है। तो आप चेक कर लीजिए, आपके बजट के अनुसार आप ऐसे मंगा सकते हैं। और सारी जो नेबुलाइज़र हैं वो यूज़फुल होते हैं। तो आप किसी से, कोई भी आपके कन्वीनियंट के हिसाब से मंगा सकते हैं। तो इसको इसके मास्क आते हैं साथ में, बच्चों के लिए अलग और बड़ों के लिए अलग। इसको नाक पे डायरेक्टली लगा के आप इनहेल कर सकते हैं। तो इसमें फ़ायदा क्या होता है, जब भी अगर हमें कफ कोल्ड है तो नॉर्मली हम क्या कफ सिरप या पिल्स वगैरह खा लेते हैं। तो उसमें होता है क्या, वो मुंह के थ्रू जाके पेट में जाता है, और पेट में जब कोई मेडिकेशन या कुछ भी हम लेते हैं, तो वो बॉडी के हर पार्ट में फैल जाता है, जो कि ज़रूरी नहीं है। अगर हमारा इन्फेक्शन लंग्स में है या थ्रोट में है या नाक में है,
तो मेडिसिन डायरेक्टली वहाँ जाए तो बहुत यूज़फुल होगा। और नेबुलाइज़र यूज़ करने का एक फ़ायदा ये भी है कि जो मेडिसिन है वो बहुत कम मात्रा में यूज़ करना पड़ता है और वो डायरेक्टली आपके इन्फेक्टेड एरिया को जाके हील करता है। जैसे आपका नोज़ हो गया, या आपका थ्रोट हो गया, या आपका लंग्स हो गया, अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम हो गया। सो ये मेडिसिन डायरेक्टली वहाँ जाकर काम करता है और बहुत पिल्स और सिरप, कफ सिरप खाने के तुलना में ये बहुत जल्दी इफ़ेक्ट करता है, बहुत जल्दी इन्फेक्टेड एरिया में पहुँचता है और बहुत यूज़फुल, बहुत जल्दी काम करता है। सो इसे अनबॉक्स कर लेते हैं अभी। और अनबॉक्स करने से पहले यहाँ पे भी आपका दिखा देता हूँ। तो ये मशीन है, ये एडल्ट का मास्क है और ये बच्चों का मास्क है। इसका एक ट्यूब आता है और ये आपका माउथ पीस है, जो आपको अगर डायरेक्ट माउथ से, मुंह से लेना है तो आप मुंह से ले सकते हैं। ये इसका एयर फिल्टर आता है, मैं खोल के दिखाऊंगा इसको। और ये कुछ ऐसा दिखता है और यहाँ इसके कुछ डिटेल्स, मॉडल नंबर, फीचर्स वगैरह दे रखे हैं। तो बेसिकली ये करता क्या है, ये आप जो मेडिसिन डालते हैं जिसे रेस्क्यूल बोलते हैं, उसे हम, इसके एक टैंक दिया रहता है, मेडिसिन टैंक, उसमें डालते हैं और वो उसको स्टीम बना के, भाप बना के आपके नोज़ के थ्रू से या मुंह के थ्रू से आपके चेस्ट तक पहुंचा देता है, लंग्स तक। तो ये बढ़िया सा पैकिंग मिलता है, तो आप इसको कहीं भी कैरी कर सकते हैं। ये से पाउच में आता है। तो इसे खोल देते हैं अभी। तो ये ऐसा कुछ मशीन आपके सामने है। मैं इसको पूरी तरह से अनकवर कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे इसे अनबॉक्स कर दिया है। तो पहले हमें इसका एक वारंटी कार्ड मिलता है, तो इसको मैं साइड में रख देता हूँ। और इसके साथ आपको एक मैनुअल मिल जाता है, तो इसको कैसे यूज़ करना है, क्या है, इसमें सब प्रोसीजर दिया हुआ है। तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, इसे पढ़ सकते हैं। और इसमें ज़्यादा कुछ यूज़ करने लायक है नहीं। इसमें जो है यहाँ पे है, तो ये आपका ऑन ऑफ बटन है और ये आपका फ़िल्टर है। और यहाँ पे आपको वो के जो ट्यूब एक दिया रहता है मास्क के साथ जो अटैच रहता है, वो आपको यहाँ पे कनेक्ट करना होता है। तो आपको थोड़ी देर में दिखाता हूँ कि इसे कैसे कनेक्ट करना है। तो ये मेन मशीन है आपका, और इसमें यहाँ पे ये एयर वेंटिलेटर दिया हुआ है दोनों साइड में, और इस तरफ आपको अच्छा खासा केबल मिल जाता है। तो ये अच्छा खासा लेंथ वाला केबल है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। तो और ये है इसका मेडिसिन टैंक। तो इसको हम, ये ऐसे अनलॉक होता है और हमें जो मेडिसिन आता है जिसे हम रेस्क्यूल्स कहते हैं, वो इजीली आपको किसी भी मेडिकल शॉप में मिल जाएगा। और हमें इसे यहाँ पे मेजरमेंट दिया है, उससे ज़्यादा नहीं डालना है। तो इसका एक पर्टिकुलर मेजरमेंट है, हमें उससे ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो ये बाहर आ जाएगा। तो ये टैंक में हमें मेडिसिन डालना है और उसके ऊपर ये ब्लू कैप टाइप का डालना है और इसको ऐसे यहाँ पे फिट करके हम इसे अनलॉक कर देंगे। और यहाँ पे जो यहाँ पे हमारा मास्क लगेगा। मैं आपको मास्क दिखा देता हूँ। मास्क ये दो साइज़ के, अच्छे क्वालिटी के दो साइज़ के मास्क आ जाते हैं। ये बच्चों का है, छोटे बेबी हैं आपके घर में, तो ये आप बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हैं। और ये आपका आ जाता है एडल्ट मास्क। ये यहाँ पे होल दिया हुआ है ऑक्सीजन पास करने के लिए। और जो ये ट्यूब मैंने कहा, जो ये यहाँ पे लग जाएगा आपका, ये यहाँ पे ऐसे फिट हो जाएगा। और इसके साथ कुछ एयर फिल्टर्स आते हैं। ये ऐसे कुछ एडिशनल एयर फिल्टर दिया है। कुछ दिन यूज़ करने के बाद आपका ये सही रहता है कि आप अपना एयर फिल्टर चेंज कर लें। और एयर फिल्टर कहाँ पे होता है मैं आपको बता देता हूँ।
तो ये जो एयर फिल्टर होता है वो इस ब्लू कलर के फ़िल्टर के अंदर में होता है। इसे जस्ट आराम से खींच लेने से मिल जाएगा। ये कुछ दिन यूज़ करने के बाद इसे चेंज करना होता है, तो बेटर रहता है इसे चेंज कर दिया जाए यूज़ करने के बाद। इसमें कुछ थ्रेडिंग नहीं है, इसे जस्ट पुश करना है तो ये फिट हो जाता है। और हमें एक माउथ पीस मिलता है। अगर आप मास्क नहीं लगाना चाहते हैं तो डायरेक्टली इसे इस तरफ फिट करके मुंह में इसे लगा के डायरेक्टली मुंह से भी इनहेल कर सकते हैं। तो और इसका ट्यूब आता है जो कि अच्छा खासा लेंथ में आता है, और इसको आपको ये अच्छा खासा लेंथ में आता है, तो आप कोई भी एंड लेके आप इसे मशीन में अटैच कर सकते हैं। ये यहाँ पे ऐसे अटैच हो जाएगा, और दूसरा एंड आपको यहाँ पे अटैच करना होता है। तो ये ऐसे लग गया यहाँ पे, और ऐसे मास्क को आप मुंह के पास लगा सकते हैं इस बैंड के सहारे। तो और एक चीज़ यहाँ पे एक हुक टाइप का आप देख सकते हैं, एक क्लिप। तो जब आप इसे यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आप इसको ऐसे यहाँ पे स्टिक कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे नहीं रखे, आप इसे जब यूज़ नहीं कर रहे हैं तो इसको आप यहाँ पे क्लिप कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये एक फ़ीचर दिया गया है जो कि बहुत ही यूज़फुल फ़ीचर है यहाँ पे क्लिप करने का।